بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل زلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. अल्लाह पाक दा बहुत बड़ा एहसान है कि जिस रब ने सानू सारिया नू मुसलमान बनाया। अल्लाह पाक दा बहुत बड़ा एहसान है कि जिस रब ने अकीदा तौहीद अता फरमाया। अल्लाह पाक दा बहुत बड़ा एहसान है कि जिस रब ने कुरान हदीस समात करने वास्ते अपने प्यारे सोहने घर के अंदर वक्त नाल आमन की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह पाक का बहुत बड़ा एहसान है कि जिस रब ने इमाम आजम कैद आजम खतीब आजम मुर्शद आजम मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा उम्मती बनाया। प्यारे भाइयों, आज दा खुतबा जुमातुल मुबारक बहुत ही अहम उनवान है। बड़े गौर न सुनना, बड़ी तवज्जो नाल ए रहमत दियां घड़ियां नूं तवज्जो नाल गुजारिया करो। अगर सौ के गुजारोगे टाइम तो गुजर ही जाएगा, लेकिन जो लाल ते जवाहर कुरानो हदीस इच्चों मैं चुन के आना, वो थोड़िया झोलियां दी जीनत करना चाहना, तेरे इलम च अजाफा करना चाहना। और मेरे प्यारे भाइयों, मेरा उन्वान है रहमत इलाही से महरूम लोग कौन। बड़ी बदनसीबी है, बदनसीब बड़े वड्डे वड्डे लोग होंगे। इंज समझ लो
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਔਰ ਆਖਰਤ ਉਜੜ ਗਈ। ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਉਜੜ ਗਈ ਔਰ ਆਖਰਤ ਵੀ ਉਜੜ ਗਈ। ਦੋਨੋਂ ਜਹਾਨ ਤੇ ਬੇਕਾਰ ਔਰ ਨਾ ਮੁਰਾਦ ਲੋਕ। ਰਹਿਮਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬੜੀ ਵਸੀ ਹੈ, ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਗੁੱਸੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਗਾਲਿਬ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਹੈ। ਆਦੀਆਂ ਕੌਮ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਸਮੂਦ ਕੌਮ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਸਮੂਦੀਆਂ ਔਰ ਆਦੀਆਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਕਰ ਪੜੋਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰੌਂਗਟੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਬਹੁਤ ਬੁਰੇ ਹਾਲਾਤ ਹੋਏ। ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਇੰਨਾ ਬਦਸ਼ਾ ਰੱਬੀ ਕਲਾ ਸ਼ਦੀਦ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਚ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਪਕੜ ਵੀ ਬੜੀ ਸਖਤ। ਅੱਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਵੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਰਹੀਮ ਵੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਜੱਬਾਰ ਵੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਕਹਾਰ ਵੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ੁਲ ਜ਼ੁਲਤਿਕਾਮ ਵੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਇੰਨਾ ਬਦਸ਼ਾ ਰੱਬੀ ਕਲਾ ਸ਼ਦੀਦ ਵੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਪਕੜਨ ਤੇ ਆਵੇ ਨਾ, ਹਰ ਸ਼ੈ ਤੇ ਕਾਦਰ ਕਦੀਰ ਹੈ ਤੂੰ, ਜੋ ਚਾਹੇ ਸੋ ਕਰ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ। ਪਾਣੀ ਉੱਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਖਲੀ ਯਾਰ ਦੇਣਾ, ਥਮਾ ਬਾਜਾ ਸਮਾਨ ਟਿਕਾ ਦੇਣਾ। ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਦਾ ਭੋਰਾ ਲੈਣ ਤੁਰਦਾ, ਤੂੰ ਪੈਗੰਬਰੀ ਕਰ ਅਤਾ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾ ਤੇਰੀਆਂ ਕੁਦਰਤਾ, ਤੂੰ ਕਦੀ ਇਹੋ ਜੇ ਚੱਕਰ ਚਲਾ ਦੇਣਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਮਰੀਮ ਦੀ ਕਰਨ ਸਵਾਈ ਬਦਲੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਸਿਖਾ ਦੇਣਾ। ਬੱਚੇ ਜੰਮਦੇ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਤੂੰ ਐਸੇ ਵੀ ਡੋਕਾ ਦੇਣਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤਾਨ ਲੱਗਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਹਿਲ ਦਾ ਬੰਦਾ ਬੁਲਾ ਦੇਣਾ। ਬਾਈ ਐਸ਼ਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤਾਨ ਲੱਗਦੇ, ਉਦੋਂ ਆਪ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਚਾ ਦੇਣਾ। ਬੜਿਆਂ ਬੜਿਆਂ ਦੇ ਤੋੜ ਗੁਰੂਰ ਦੇਣਾ, ਆਕੜ ਖਾਵਾਂ ਦੀ ਆਕੜ ਗਵਾ ਦੇਣਾ। ਕਰੁਣ ਕਾਫਿਰ ਨੂੰ ਸਣੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਤੂੰ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਨਸਾ ਦੇਣਾ। ਅਬਰਾ ਕਾਫਿਰ ਬੈਤੁੱਲਾ ਨੂੰ ਡਾਉਣ ਆਇਆ, ਅਬਾਬੀਲਾ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ। ਉਹ ਚੁੰਝਾਂ ਜੋ ਕੱਕਰਾਂ ਗਿਰਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਬ ਬਣਾ ਦੇਣਾ। ਅਗਰ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਹੋਵੇ ਮਕਸਦ, ਉਹਦੇ ਸੁੰਡ ਤੇ ਕੀੜੀ ਲੜਾ ਦੇਣਾ। ਭਲਾ ਹਾਥੀ ਤੇ ਕੀੜੀ ਦੀ ਕੀ ਨਿਸਬਤ, ਆਪਣੇ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਮੰਜ਼ਰ ਵੀ ਖਾ ਦੇਣਾ। ਨਾ ਪੁੱਛਣ ਤੇ ਆਵੇ ਤੇ ਨਾ ਪੁੱਛੇ, ਕਈ ਕਿ ਸਾਲ ਇੱਦਾਂ ਲਗਾ ਦੇਣਾ। ਅਗਰ ਪੁੱਛਣ ਤੇ ਆਵੇ ਤੇ ਪਲ ਅੰਦਰ, ਨਾਨੀ ਸੁਪਨੇ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦੇਣਾ। ਜਿਸ ਦਰਿਆਓ ਤੋਂ ਮੂਸਾ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰਾਉਣ ਡੁਬਾ ਦੇਣਾ। ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਖੌਫ ਨਾ ਡਰ ਤੈਨੂੰ, ਆਪਣੀ ਪੈਦਾ ਹੀ ਕਰ ਰਜ਼ਾ ਦੇਣਾ। ਤੇਰੀ ਸਿਫਤ ਮਾਲਕ ਮੁੱਕਣੀ ਨਹੀਂ, ਬਲੋਚ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਮੁਕਾ। ਅੱਲਾ ਪੁੱਛਣ ਤੇ ਆਵੇ ਨਾ ਤੇ ਨਾਨੀ ਸੁਪਨੇ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਗੁੱਸੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਗਾਲਿਬ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਬਚੇ ਖੜੇ ਹੋ। ਜਿਤਨੇ ਗੁਨਾਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕੌਮਾਂ 'ਚ ਪਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਕੌਮ 'ਚ ਹੀ ਪਏ ਜਾਂਦੇ, ਬਲਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕਰਾਸ ਕਰ ਗਏ ਹੋਵੀਏ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਗੁਨਾਹ ਗਿਣਨ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਲਿਸਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਰਹਿਮਤ ਇਲਾਹੀ ਬਹੁਤ ਵਸੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਕਿਤਨੇ ਬਦ ਨਸੀਬ ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਵਸੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਮਹਿਰੂਮ ਹੋਣਗੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਰਹਿਮਤ ਜਿੰਦੇ ਤੇ ਆਏਗੀ ਵੋ ਜੰਨਤ ਮੇ ਜਾਏਗਾ, ਰਹਿਮਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਜੰਨਤ ਮੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਰਹਿਮਤ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮੀ ਹੋ ਗਈ, ਮਾਨਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੀ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਰਹਿਮਤਾਂ ਲੁੱਟ ਲੋ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਅਮਲ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿਮਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਦੀ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਜ ਫਿਕਰੀ ਤਕਰੀਰ ਹੈ ਜੁਮੇ ਮੇ, ਰਹਿਮਤ ਇਲਾਹੀ ਸੇ ਮਹਿਰੂਮ ਨਾ ਹੋਣਾ। ਅਗਰ ਹੋ ਗਏ
प्यारे नबी ने फरमाया अल्लाह की रहमत तो बगैर किसे जन्नत च वंजना नहीं। नबी ने सहाबा कह लगे सोने तुसी भी फरमाया जब तक मैं मुहम्मद ते रब की रहमत ना आई मैं भी जन्नत में जाना नहीं। रहमत आएगी मेरे ना रब दे वादे ने लेकिन रहमत नाली जन्नत मुहम्मद पाक ने भी जाना है। प्यारे हो रहमत मंगी करो कोशिश करो उन्ना गुनावां नू छोड़ देना जिन्ना गुनावां नाल रब दियां रहमतां तू बंदे नू महरूमी होएगी। लो जी पहली हदीस हजरत अब्दुल्ला बिन अमर एक सहाबी है अब्दुल्ला बिन उमर एक है अब्दुल्ला बिन अमर ए अब्दुल्ला बिन उमर नहीं हजरत उमर दा बेटा नहीं ए अब्दुल्ला बिन अमर है। सहाबी रसूल बयान कर दे प्यारे नबी ने फरमाया पहला कौन है जेड़ा रब दी रहमत तो महरूम है। फरमाया औरत नंबर ही औरत तो लग औरत। प्यारे नबी ने भी फरमाया सी जदो अल्लाह ने मैनु मेराज करवाया मैं जन्नत भी वेखी है ते मैं जहन्नम भी वेखी है। जदो मैं जहन्नम नु वेखिया धड़ा धड़ा औरतां जहन्नम नु जा रही सन गरो दर गरो जहन्नम नु जा रहे आन बंदियां दी तादाद जहन्नम नु जा रही आई लेकिन कम है ज्यादातर औरतां जहन्नम नु जा रही सन। उस जमाने दी औरतां बड़िया नेक औरतां अल्लाह दियां वलियां और रोवन लग गई सोने नबी जी आए सोने नबी जी जे अगर औरतां जहन्नम नु जा रही फिर साडा की बनेगा साड़िया नमाजा का की बनेगा साड़िया रोजिया का की बनेगा साड़िया तजतां का की बनेगा साड़िया तलावतां का की बनेगा। सोने नबी जी ओ केड़ा गुनाह है जड़ी गुनाह की वजह तो औरतां जहन्नम के अंदर कसरत नाल जा रही। प्यारे नबी ने फरमाया जड़िया औरतां अपने खामे दिया ना शुकरी कर दिया ने अगर घर के अंदर कमी आ गई है फौरी बोल पई है कोई शह नहीं मिली जो हुक्म होया है अगर कोई शह मिली नहीं है ते आदी है मैं तो तेरे घर 40 साल गुजारे 50 साल गुजारे 30 साल गुजारे तेरे घर मैनू कोई शह मिली नहीं मैं बहुत परेशान हाँ ये मेरा ही कम है जड़ा मैं तेरे घर गुजारे कर रही हाँ। ओ औरतों सुन लो प्यारे नबी ने फरमाया जेड़ी औरत अपने खामे दी ना शुकरी कर दी है एडी बुरी औरत है इन्ना औरतां नो जहन्नम दे अंदर जा दिया। पाक सोने नबी ने मेराज दी रात अखा नाल वेखे प्यारे हो जहन्नम दे अंदर औरतां क्यों ज्यादा जान गिया औरतां दे अंदर नशुकरी बहुत होंदी है आखन गिया असी शह मंगदियां रहियां सानू अज मिली कोई नहीं जिन्हें सारी उम्र इंदियां खिदमतां कीतियां बड़े बड़े आला सूट सिवा के दिते बड़िया सोहनिया सोहनिया जुत्तियां लेके दितियां बहुत पैसा खर्च करता रहा सारी सारी रात कम करता रहा है। वजीर आजम सुती हुई आई जदों घर आ है हाय मेरे प्यारे भाईओ उन्हें तो ढिल ला छड़िया सी कि मेरी बीवी खुश हो जाए अगर वादे घाटे आखिर घर च आ ही जाते क्योंकि कुरान कहता है तिल कल नहीं नो दावे लोहा बहन सदा देने के नहीं रहा जदों पहली दवा
आज तो 15 साल बालाकोट दिया पहाड़ियां ते जलजला आया सी। उस जलजले की वजह तो बहुत तबाही हुई आई। प्यारे भाईओ जड़े चंद लोग बचे, चंद औरतां दे बच्चे ते बंदे बचे, इस तरह उन्होंने जकात और जलजला फंड दिता जा रहा सी, इमदाद दी जा रही आई। जड़े लोग बच गए, एक औरत आके देने वाले भी रो पे, वो औरत भी रो पई, या उन्हें ए जकात वाला फंड लिया है, वो भी जारो कदा रोवन लग गई है, देने वाले भी रोवन लग गए। पुछण वाले पुछदे ने गल की है, अगे गल है आई तो 4 दिन पहले इन्हे 20 लाख गरीबां नूं ज़कात दित्ती है, हालात बदल गए, अज ज़कात लैवण दी सब विचों खड़ी हो गई है। मैनू भी ज़कात दिओ, अज मैं ज़कात वाली लैण वाली हो गई हाँ। तिल कर लईआ नो दावे लोहा बई नन्नास, आए हालात बदलते रहंदन। ओए औरतो जे अगर अपने खामे दी हर हाल दे अंदर शुक्र गुजारी करो, इंज शुक्र गुजारी करो जिवे माई रहमत ने अपने खामिद अयूब नबी नाल शुक्र गुजारी की आई। जेडे शुक्र गुजार नहीं सन उन्हां दे नाम मिट गए, जेडी शुक्र गुजार आई दुखा सुखा दी साथी बनी, अज माई रहमत दे जिक्र हो रहे। कई सदियां हो गई अयूब नबी नू दुनिया तू गए नू, ओ माई रहमत दुनिया तू गई है, या अयूब नबी दी गल आएगी नाल उन्हां दी बीवी दी गल भी आएगी। उन्हां लोगां दे नाम जिंदा रह जांदे नू जेड़े लोग खामे दे शुक्र गुजार औरतां होंदियां, उस औरतां दे नाम जिंदा रह जांदे नू। प्यारे हो कैसी प्यारी औरत है, माल सारा मर गया औरत आंदी है अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह जिस हालत भी रखे मैं हर हाल दे अंदर तेरा शुक्र अदा करनी आ। सिर ते ओ प्यारे हो मजदूरियां कर करके कमाई लेके आंदी है, अपने ताज नूं सांभ रही है। 18 साल अरसा है, 18 साल बच्चा पैदा होवे, 18 साल दे बाद बच्चा जवान हो जांदा है, उन्हों दाड़ी मुछ आ जांदी है। इतना तवील अरसा माई रहमत दुखां ही गुजारी है, खामिद दे प्यार दे अंदर, खामिद दे अदब दे अंदर इस औरत ने एक दिन भी नहीं सिखिया कि मैं तेरे घर सुख नहीं पाया। हाय हाय, हालांकि 18 साल दुख पाया, एक दिन भी माई रहमत ने इजहार नहीं किया, ना रब दी तुईन ना बंदे दी तुईन। इन्हां औरतां दे नाम जिंदा रहंदे दुनिया में। अगली गल सुन लो, प्यारे नबी ने फरमाया जिस औरत ते उनका सिर दा ताज राजी है उस औरत अर्श वाला रब भी राजी है, ते बंदा उस वेले सोहा हो जांदा है। जिस वेले औरत आंदी है मैं तेरे घर कुछ पाया नहीं, मैं तेरे घर सुख पाया ही नहीं, मैनू सब तो वड्डियां तकलीफां तेरे घरों आईया ने, इस औरत नूं ये लफ़्ज़ चाहिदे नहीं। प्यारे नबी ने फरमाया ओ औरतो तुसी अपने खामे दी ना शुक्री कर दिया ने, इंदे वजह तो अल्लाह दा है मैनु कसम है रब होवण दी, इन्हां औरतां नूं मैं जहन्नम में जरूर दाखिल करांगा। आ सुन लो नबी दी हदीस, फरमाया पहली औरत पहला बंदा, मैं 8 बातां बयान करना चाहना, 8 लोग बयान करना चाहना। पहले लोग कौन है, औरतां जड़ी अपने खामे दी ना शुक्री कर दें दी औखे सौखे वेले,
अल्लाह दा मैं ना औरतां नूं रहमत दी नजर नाल वेखना ही नहीं। अल्लाह पाक इन औरतां तो मुंह हटा के ऐलान कर देगा फरिश्तो जल्दी जल्दी इन औरतां नूं मैं अल्लाह वेखना भी नहीं चाहता, इन्हां नूं पकड़ो ते जहन्नम दी बलदी अग च दाखिल कर दियो। बगैर हिसाब दे जहन्नम च वो औरतां जान गियां, रब वेखना भी नहीं। रब दियां रहमतां तों महरूम औरतां ने केड़ियां औरतां जेड़े शिकवा कर दियां ने अपने खामें दा, ते जेड़ी औरत हर वेले दुख आया है राजी, सुख आया है राजी, पैसा ज्यादा आ गया है फिर भी रब ते राजी, खामे ते राजी, लोगों नूं भी गलत बोल बोलदी नहीं। कुछ लोग पैसे आ जान फिर भी भुल जांदे लोगों नूं, ओ बंदियां नूं बंदी समझण लग जांदे, इंज भी नहीं। पैसा आया है फिर भी गरीबों का ख्याल, रिश्तेदारों का ख्याल, अपने का ख्याल। प्यारे हो औरतां होदियां जिहड़ियां हर हाल के अंदर रब भी राजी रखण, रब का नबी भी राजी रखण, सिर का ताज भी राजी रखें। प्यारे नबी ने फरमाया सी खामे का इतना मकाम है अगर रेशे वाली मरज लग गई है खामिद नो तेरे को कपड़ा नहीं टीशू नहीं तो जे बना चट के इन जख्म साफ कर। ये है अदब। एक सियाबी आया कहन लगा मेरा दिल कर दे कि मैं थानो ताजीमी सजदा करा। प्यारे नबी ने फरमाया मेरी उम्मत च मेरी शरीयत च ताजीमी सजदा भी जायज नहीं है, अगर जायज होंदा ते मैं औरतां नूं आर्डर करना सी कि मुहम्मद पाक नूं सजदा ताजीमी ना करो, तुसी अपने खामदा नूं सजदा करो। एडी शान है अज सजदा, अज सजदा हो रहा है। अज तां ओ लफज बोली जा रही है कि बंदा कमाई करके घर आंदा है उसे वक्त ऐसे लफज सुनता है कि मौके ते उन्नू तलाक देने वास्ते तैयार हो जाए। हाय दूसरा बंदा कौन है जेड़ा रब दिया रहमतां तू महरूम है। आए रब दिया रहमतां तू महरूम कौन है? दूसरा बंदा सुन लो फरमाया निमाजी बंदा बेनिमाजी दी गल नहीं आई, चोरां दी गल नहीं आई, झूठियां दी गल नहीं आई। प्यारे ओ बेनिमाजियां दी गल भी नहीं आई। मेरे नबी ने फरमाया निमाजी जिन्ना नो रब दियां रहमतां नहीं मिलणगियां, कुछ ऐसे निमाजी होणगे जिन्ना दे जदों अमालनामे वेखे जाणगे सठ सठ साल एक भी निमाज जाया नहीं, एडे पक्के निमाजी आण। उन्हां दे अंदर की है बे के आम वाला ऐब नहीं, सूरत फातिहा पढ़नी है कि नहीं पढ़नी, ओदा बाद वेखांगे कि पढ़नी चाहिए है कि नहीं। हदीस दे अंदर आंदा है फातिहा तो बगैर नमाज नहीं होंदी। प्यारे हो ए नबी दा फरमान है जिंदा कलमा पढ़ी दा है उंदे आखे लगी दा है। सोने नबी ने सारी उम्र बगैर फलदैन दे कोई नमाज नहीं पढ़ी। प्यारे हो रफली दैन दे अगर हदीसा नोट करांगे तकरीबन पौने 600 हदीस बनती है,
सोने नबी ने सारी उम्र नमाज रफ़ज़ैन तो बगैर एक भी नहीं पढ़ी। वो अलग मसला है कि रफ़ज़ैन करनी चाहिए कि नहीं, बहरहाल मेरे नबी ने कभी भी छड़ी नहीं, ये मसला भी नहीं। इन्हें रफ़ज़ैन की है कि नहीं, फातिहा पढ़ी है कि नहीं, हाथ उत्ते बन्नन के सिर थले बन्नन ये भी बहस नहीं। प्यारे हो ये तशहुद किवें बैठा ये भी बहस नहीं। तशहुद भी ठीक है, क़याम भी ठीक है, पढ़ना पढ़ाना भी ठीक है, उनका खुशू भी ठीक है। अल्लाह अल्लाह, बस दो जगह ते उनके अंदर कमजोरी आ गई है। उनका रुकू सही नहीं और सजदा सही नहीं। जिन्ना नमाजिया दा रुकू ते सजदा सही नहीं है, ए अल्लाह दिया रहमता तो महरूम हो गए। रब क़यामत दिन इन्ना नमाजिया दी ना नमाज वेखनी है ते ना नमाजिया नू वेखना है। अल्लाह कहना है सठा साल नमाजा इन्होंने मुंह ते मारिया जाणगियां। अल्लाह के गए ऐलान हो गया है इन्हां नू सुट्टो विच जहन्नम दे। जिन्ना दी दो गलतियां, रकू च कमी ते सजदे में कमी, ते जेड़ा सारी नहीं पढ़दा, जेड़ा आंदा ही नहीं, जिन्हें कभी पढ़ी नहीं, उनका की बनेगा? आपे ही समझ लो उनका की बनेगा। ओ फिराउन नाल खड़ा किया जाएगा, हमान नाल खड़ा किया जाएगा, करून नाल खड़ा किया जाएगा, उबई बिन खलब नाल खड़ा किया जाएगा। ये चार दुनिया के अंदर वीआईपी उच्चे गिंदे काफिर होए, इन्ना नाल बेनिमाजी खड़े होंगे जिथे ए सड़ जाएंगे जहन्नम में, उथे मुसलमान भी सड़ जाएंगे बेनिमाजी जहन्नम। प्यारे दोस्तों जरा गौर करे आए, जेड़ा बंदा इशा दी नमाज जमात ना नहीं पढ़दा ते सुबह दी नमाज नहीं पढ़दा, प्यारे नबी ने फरमाया दुनिया के अंदर अगर मुनाफिक नहीं वेखिया ने जहन्नम दा साथी वेखना ने, जरा सब तू थले जहन्नम में जाएगा वो मुनाफिक है। इन्नल मुनाफिकीना फिद्दर्कल असवली मिनन नार, जरा सब तू थले सड़ेगा वो मुनाफिक है। फरमाया मुनाफिक वेखना चाहते हो दुनिया में ते इन्हां नूं वेख लो जिहड़े सुबह दी नमाज ते इशा दी नमाज नहीं पढ़दे। ये दो नमाजा मुनाफका ते भारी है। ओ मुनाफिक जे ना सुन्नी है ना वहाबी है ना देवबंदी है ना बरेलवी है ना शिया है, उन्हों एक बड़ी जमात मिल गई जिस जमात का सरबरा सिद्दीक नहीं, उमर नहीं, उस्मान नहीं, अली नहीं, कोई नबी नहीं, जिस जमात का सरबरा उबई अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफका का रईस जिन्हें अम्मी ऐशा नुमी गुनहगार कह छड़िया, जिनके बारे च नबी ने कहा कि मैं जनाजा पढ़ाना है, मुंह च लब पाया, गले च कमीज पाया, अल्लाह क्या 70 बारी पढ़ा छड़े, भावे तो मेरा हबीब ही है, मैं अब्दुल्ला बिन उबई नु माफ नहीं करना क्योंकि इन्हें थोड़े न ज्यादतियां बहुत की थी। उस जमात दस ए सरबरा होएगा मुनाफिकीन दा, मुहसिनीन दा सरबरा बिलाल हबशी होएगा और सारिया उम्मतों दा सरदार जनाबे अबू बकर सिद्दीक होणगे। ओ बुढ़िया दे सरदार जन्नत में अबू बकर उमर होणगे, नौजवानों दे सरदार जन्नत में हजरत हसन और इमाम हुसैन होणगे। हाय हाय, गल्लां तां बड़ियां निकलदियां पर करा की, टाइम थोड़ा है। तो जो चाहिए ओ निमाजियो, ये जो नहीं समझना कि मैं निमाजी हाँ मैं जन्नत में जाना ही जाना है, हर निमाजी जन्नती नहीं है। ओ बेनिमाजियो, जेड़ा निमाजी है
जलती नहीं ते बेनिमाजिया दा ख्याल होएगा। अगर जन्नत जाना चाहते हो अपने रुकू ठीक कर लो और अपने सजदे ठीक कर लो। हुण तुसी आखोगे रुकू किवें करना चाहिदा है, अपने इमाम नूं पुछ लो इस तरह कमर होनी चाहिए रुकू दे अंदर, प्याला रखिया जाए पानी दा ओ डुले ना बराबर, सजदा आ गोडे सिद्धे होने चाहिए, आए बाजू भी सिद्धे होने चाहिए। प्यारे नबी ने फरमाया इस तरह सजदा करो कि तेरे थले ओ बकरी दा बच्चा आसानी नाल गुजर जाए। असी अपनियां कूणियां पट्टा नाल ला के या जमीन दरा के इस तरह सजदे करने आए, तेरियां कूणियां इस तरह उठी होनियां चाहीदियां बकरी दा बच्चा गुजर जाए आसानी नाल। इहनू सजदा मुहम्मदियां दन, इहनू रकू मुहम्मदियां दन, जिंदा कलमा पढ़ीदा है ओंदी गल मन्नीदी है। कलमा नबी दा पढ़ो रकू सजदा दिल दख मनो, ओ दिल दी ना मनना जदों भी मनना है सोने नबी दी मननी है। आए हाय अगर तेरा सजदा ठीक ना होया रब ने कह छड़े ही मैं सुना छड़े ही। प्यारे नबी ने फरमाया इन्ना बंदियां रास्ते अल्लाह के आमत दिल रहमत दियां नजरां नाल वेखे गई नहीं। रामत मारूम कौन है जेड़ी औरत अपने खामे दा शिकवा करे और निमाजी जिन्ना दे रकू ठीक नहीं सजदे ठीक नहीं ए लोग रब दियां रहमतां तो महरूम ने। ते जन्नत च जाना किन्ना जिन्ना नूं रहमतां नसीब हो गईयां। आए हाए अल्लाह मेरी तौबा की कर जिदे जाना जेड़े गुनाह ते जाना वो सारे साडे विच वो सारे ही मेरे च पाए जाते मेरे विच। तुसी ना सूफी सनाउल्लाह दी लड़ी च बैठे हो वली अल्लाह वो मेरे च ही सारे पाए जाते। हाय हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन सहाबी रसूल है, बुढ़ा हो गया है 125 साल उम्र हो गई। फिर मेरे नबी दा सहाबी बनया ते खजूर ते चढ़दा जा रहा है, ऐलान सुनया कि मदनी आ गया मदीने में नबी बन के। फौरनी खजूरां ले लिया आंदा जमावा तो सही कि मेरे रहबर मेरे राह साहब ने आख्या सी कि ओ मुहम्मद पाक ऐसा नबी है कि वो सदका नहीं खाएगा तोहफा खाएगा। आंदा जी आए मेरे को सदके दिया खजूरा ने। प्यारे नबी ने फरमाया सलमान बाबा इन्ना नु खवा दे मैं नहीं खानिया। आंदे एक निशानी पूरी हो गई लेकिन इजहार नहीं किया। दूसरे दिन आया आंदा जी खजूरा ले लो लेकिन सदका नहीं एक गिफ्ट है तोहफा है। नबी पा ने पहले खाया फिर साहबा नु खिला दिता। कहने लगे तू ही निशानी पूरी हो गई। कहने लगे सोने थोड़ी कमर ते मोरे नबूवत वेखना चाहना। फरमाया विखाओ मेरे सियाबियो इस बुढ़े सियाबी नु विखाओ बाबा जी नु विखाओ। जदों विखाई गई कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया हुण यहूदियां दे कब्जे दे अंदर है। प्यारे नबी ने फरमाया ओ सियाबियो पैसे जमा करो आपस बाबे नु गुलामी तू आजाद करवाना। वाह मेरा नबी केड़ा खैर खा नबी सी। आज मैनू बाप ते भी खैर खाई नहीं आती, मैनू मां ते खैर खाई नहीं आती, मैनू भैणा ते खैर खाई नहीं आती, मैनू बेटियां ते खैर खाई नहीं आती, रिश्तेदार ते खैर खाई नहीं आती। असी एक दूए नू जीबा कर देवी है मार देवी है कुट देवी है। सारिया दुकाना रिश्तेदार मेरे कब्जे च होनिया चाहिए, सारा पैसा मेरे कब्जे च होना चाहिए। इनू इस इंसान इनू तो हैवान कह लो। हाय मेरे प्यारे भाईओ कैसा नबी है सलमान फारसी नू मेरे नबी ने
काफी सारे पैसे इकट्ठे करके इस बाबे नु रिहा करवाया। सलमान वारसी वरमान लगे तीन बंदे ने जिन्ना नु मेरा रब रहमत दियां नजरां नाल वेखेगा भी नहीं, गल करेगा भी नहीं, ते पाक भी नहीं करेगा, ओ जहन्नम में सड़ते रह जाणगे। पहला बंदा बुढ़ा और जानी, बुढ़ा बदकार, दाढ़ी चिट्टी हो गई है, अजे भी बदकारियां करदा पे। प्यारे नबी ने पता की फरमाया, फरमाया जेड़ा नौजवान बुरा काम करेगा, बुराई करेगा, अगर शादी शुदा नहीं, इनू 80 कोड़े मारो, अगर शादी शुदा बंदा जना करेगा ओनू पत्थर च गड़ के, पत्थर मार मार के जमीन के अंदर गड़ के, पत्थर मार मार के ओनू संसार कर दो, ओंदा दुनिया से जिंदा रहना हक ही नहीं। एक जना 60 साल दिया इबादत तबाह कर देंदा है, एक जना। आए हाय, ते जेड़ा जना नहीं करेगा, लड़की ने आवाज मारी है, बंदा है भी अकल्ला, खूबसूरत लड़की है, अमीर तरीन लड़की है, उन्हें आवाज दी है, मेरे ना बुराई कर, यादा इन्नी अखाफुल्ला, मैं अल्लाह तू पना मगना, मैनो रब तू डरा रहा है, मैं तैनू वेखा यार शवाले रब नू वेखा। जेड़ा बंदा औरतां दे नाल बुराई नहीं करदा रब तू डर के, कयामत आए दिन दुनिया भुज रही होगी जिवे भट्ठी जो दाने भुज रहे, लेकिन इस बंदे नू अल्लाह सद मार के अरश दा साया नसीब करेगा। अरश दा साया नसीब होएगा जो जना तो बचदा। ते जेड़ा प्यारे भाईओ नौजवान जानी है, एदियां 60 साल दियां इबादतां एक जना दी वजह तो रब सारियां तबाह कर देंदा है। ते जेड़ा बुढ़ा जानी है ए ते रब नू इतना भैड़ा लगदा है, इतना गंदा लगदा है, ओ तेरे चिट्टे आ गए अजे भी तेनू शर्म हया नहीं आ रही, अल्लाह कयामत आए दिन अपनियां नजरां नू परा कर लवेगा, ते इलान करेगा पकड़ लो फरिश्तेओ इनू संगला च बन के बगैर हिसाब दे जहन्नम में दाखिल करो। मैं गल भी नहीं करना चाहता इस खबीस नाल, ए भी रब दियां रहमतां तो महरूम हो जाएगा जिसने बुढ़ेपन नूं भी वेख्या नहीं, अजे भी इनू हयात शर्म ना आई। एक होर बंदा है जेड़ा रब दियां रहमतां तो महरूम है, ओ कौन है? फकीर है पर मुतकब्बर है, फकीर भी है ते तकब्बर भी है। तकब्बर किनू आदन जदो मंगदा है ते आदन लोग आदन आ 10 रुपये ले ले, आदा 100 तो घट मैं कदी ले आई नहीं, मेरे प्यारे भाईओ जेड़ा हक सुन के छुपा जाए अमल न करे ओनू मुतकब्बर आदन, सारा दिन मांग रहा है, गलियां च आ रहा है, तुर तुर के मांग रहा है, लेकिन अजान सुन के नमाज नहीं पढ़ रहा, और पैसा कमा कमा के कंजरी
दुनिया से खुसरे वेखी जा रहा है। क्यों? ये पेशा मर मंगता है, इनू लोड़ नहीं आई, बस उसका पेशा बन गया है। जो भी पैसा दे आओ, अगो तकबर वाला जुमला बोलता है, इतने तो मैं कभी ले ही नहीं, ये तो मेरी शान ही नहीं। मंगता है ते मुतकबर है, कयामत वाले दिन इस बंदे दे मुंह ते एक बोटी भी गोशा दी नहीं होएगी। और अल्लाह कहेगा ले जा परा, मैं गल भी नहीं करनी, मैं वेखना भी नहीं। रब दिया रहमता तो महरूम है वो बंदा जड़ा फकीर भी है ते मुतकबर भी है। समझ आ रही कि नहीं आ रही? ताजरा की गल आ गई। ताजरा तिजारत बड़ा वड्डा अमल है। नबी पाक भी ताजर सन, नबी पाक भी बहुत बड़े ताजर आ। तिजारत करन गए थे, मुनाफा जदों आया ना ते हजरत अम्मी खतीजतुल कुबरा ने इन्हों की तिजारत वेख के, इन्हों की अमानतदारी वेख के ते कहन लगे कि पैगाम भेजा कि मुहम्मद पाक नु कहो कि मैं शादी कराना चाहता। प्यारे नबी ने फरमाया खतीजा नु कहो कि मैं आपे शादी नहीं करानी, मेरे वड्डे जिंदा हैं ते वड्डिया ना गल करो। फिर वड्डिया ना गल हुई ते उस जमाने के अंदर जेड़े आ ना वरका बिन नौफल, उन्होंने फरमांदी है कि सोना मुहम्मद कैसा है। वरका बिन नौफल कहने लगा आला ना मुहम्मद, अजमा ना मुहम्मद, रफीक ना मुहम्मद, शफीक ना मुहम्मद, रफीक अरफा ना मुहम्मद, सोना मुहम्मद, उच्चा मुहम्मद, आला मुहम्मद, अजीम मुहम्मद, शफीक मुहम्मद, रफीक मुहम्मद, मुहम्मद वर्गा आला कोई नहीं। वो अगले दिन आई, कोई आया दस्या जे ये तो शान है। फिर ये जुमले तीसरे दिन आई अम्मा खतीजा तुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला ना, फिर ये जुमले आदि आदे ने मुहम्मद के अंदर सब तो वड्डा ऐब है। क्यों है बे ऐब? मुहम्मद के सब तो वड्डा ऐब की है, क्यों है बे ऐब? आए हाय, ये भी बड़िया वड्डिया तजारत कर दिया। ताजरान नबी भी ताजर है, सिद्दीक भी ताजर सन। मक्के शहर में कपड़े का कारखाना सिद्दीक अकबर का सी। उस्मान गनी भी ताजर आन, अब्दुर्रहमान बिन औफ भी ताजर आन, सोने उमर भी ताजर आन, एक होर भी ताजर दसा अबू हुरैरा भी ताजर सी। इनकी तजारत की है तलबे हदीस। बस नबी पाक दी हदीस सुनिए, याद किया इो कारोबार। वाह क्या बात! अबू हुरैरा दी तिजारत, अबू हुरैरा दा कारोबार तलबे हदीस है। यही वजह है सबसे अबू ज्यादा हदीसा याद हुई तो सोने अबू हुरैरा नू। शान सिद्दीक दा बड़ा है, शान उमर दा बड़ा है, शान उस्मान दा बड़ा है, शान अली दा बड़ा है, पर हदीसां दे अंदर सब तो ज्यादा याद करने वाला अबू हुरैरा है। आए हाय, नबी पाक दी उम्मत दा मुहद्दिस। प्यारे हो, तिजारत गुना नहीं, तिजारत करनी चाहिदी है। कुछ ताजर ऐसे आउणगे जिन्हां नूं कयामत वाले दिन सोने दे मिंबर मिलणगे। कुछ ताजर होणगे जिन्हां नूं मिंबर नहीं मिलणगे। अल्लाह वेखेगा भी नहीं, गल करेगा भी नहीं,
अल्लाह कह गए ना ताजरा नू ले जा मेरी रामत दूर जहन्नम नू फेंक दो। ताजर जहन्नम नू जा रहे, ताजर जहन्नम नू एकेड़ा ताजर है। ओ शेरियो तुसी भी तिजारता कर रहे हो, ओ दुकाना चला रहे हो, तिजारता कर रहे हो, सोने दी तिजारत, कपड़े दी तिजारत, ओ प्यारो फसलां दी तिजारत, गंदम दी तिजारत, मक्की दी तिजारत, जेड़ियां भी तिजारता कर रहे हो ताजरो कान खोल के सुन लो। जेड़े ताजर कसमा चा चा के सौदा वेचदे ने वेखता जांदा उन्हां दा सौदा, लेकिन अल्लाह दा तैनू कियामत आले दिन रहमत महरूम है, अल्लाह महरूम कर दिता है, तैनू रहमत नहीं मिलेगी, जहन्नम दी आग मिलेगी। कसमा चा चा के कसम अल्लाह दी कपड़ा बड़ा अच्छा है, कसम अल्लाह दी सोना बड़ा ठीक है, कसम अल्लाह दी फिला ठीक है, कसम अल्लाह दी ए मेरी कार बड़ी ठीक है, बावें दा मीटर तब्दील करके लाख चली है ते ए चल गई है 20,000 पिछा करके, अल्लाह दी कसम ए कार थोड़ी चली हुई है। आज तो 3-4 साल पहले लाहौर दी मंडी दे अंदर बकरा वेचिया, जदो सुबह उसे बकरी हो गया, टेपा ला ला के उन्होंने बकरे की शक्ल बना दिता, टेपा ला गई और बकरी बन गई, वो हाई पहले ही बड़ी बड़ी नहीं, वो पहले ही बकरी आई। पर मुसलमाना दे कैसा ईमान है कि ईद ते बकरा लेवन आए वो बेचारे शहरी, उन्हें कहा बकरा बड़ा अच्छा है सुबह बकरी कसमा चाह दी दी बड़ा अच्छा बकरा है जी, अल्लाह की कसम बहुत अच्छा, अल्लाह की कसम बड़ा अच्छा। जेड़ा तिजारत करदा है कसमा चा चा के अल्लाह की रहमत महरूम हो गया, जहन्नम दा हकदार हो गया। एक भी कसम नहीं चाहिए सी अबू बकर ने, तो सारी उम्र ताजर रहे, सारी उम्र उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो एक भी कसम नहीं चाहिए। इतना कारोबार है कि नबी ने सवाल किया है एक मजलस के अंदर प्यारे नबी दे कहने ते 1,000 सवारियां पेश कर छड़िया, 8 मन चांदी पेश कर छड़ी, 8 किलो सोना पेश कर छड़िया। मेरे नबी ने फरमाया आज तो बाद उस्मान कोई अमल न करे, मोहम्मद सच्ची जबान चू गारंटी दे रहे तुम जन्नत में जाओ। ताजर सी ना तो जन्नत कमा गया, उन्होंने कारोबार नहीं चलते। अगर जी कसम ना ना चाहिए तो फिर कारोबार नहीं चलते, रब तो कोई भरोसा नहीं, चलाने वाला तो रब है। आए आए टाइम केड़ा कितना हो गया, टाइम हो गया जी। एक होर बंदा सुन लो जिन्नू रब दियां रहमतां तो मायूसियां हो जासन, फरमाया ए अजीब ही गुना है जिंदा मजा कोई नहीं बद मजा गुना, जिस बंदे दी पैंट थल्ले आ गिटिया तू चादर थल्ले गिटिया तू शलवार थल्ले गिटिया तू ए रब दिया रहमतां तू महरूम हो जाणगे। कुछ लोग इंज करदे पहले शलवार चादर पेंट गिटिया तू थल्ले उन्हां लोगों का मतलब मसीत दा होर है, बाजार दा होर है, शादी दा होर है, दफ्तर दा होर है, जदो जाना दफ्तर दे अंदर उदो पैंट नीवी कर दन, जदो मस्ता दे चाना चुक लैंदन। ओ मेरे प्यारे भाइयो हमेशा 24 घंटे
सारी उम्र 24 घंटे सारी उम्र मर्दा दा हक है। उन्हां दा कपड़ा गिट्टे तू थल्ले नहीं आना चाहिदा। प्यारे नबी ने फरमाया इन्हां गिट्टियां नूं अल्लाह जहन्नम दी आग सुट्टेगा। और लोग अल्लाह कहेगा ले जाओ इन्हां नूं परां, मैं इन्हां नूं वेखणा ही। मस्जिद जाके उच्ची कर लेंगे माड़ा माड़ा इंजे इंज टुंग दे आउण। कई बार तुसीं वेख्या सी अज भी जदों तुसीं पढ़नी है नमाज़ असर जरा वेख लेना इंजे कर दे आउण। प्यारे नबी दे सहाबा दी अद्धी पिलनी दे कपड़ा हुंदा सी। अगर अज सहाबा 10 आ जान पत्तो शहर में मेन बाजार च गुजर जान, असी कहांगे इन्हां नूं तां दुनिया दा तरीका सलीका ही नहीं। असी उन्हां नूं इंज कहांगे अद्धी पिलनी दा कपड़ा हुंदा सी सहाबा दा, सारी उम्र थल्ले आया ही नहीं, ओह कपड़े सिवांदे ही इन्ने आ। ए भी एडा वड्डा गुनाह जे छोटा नहीं जे इस हदीस नू हजरत अबू जर नबी पाक दा सहाबी बयान करदा है। अल्लाह इन्हां लोगां नाल गल भी नहीं करेगा, रहमत दी नजर नाल भी नहीं वेखेगा, और इन्हां लोगां नू गुनाहां तों पाक भी नहीं करेगा। केड़े लोग जिन्ना दे गिट्टे हमेशा कच्चे होंदन। आज अजीब दौर आ गया, मनदा नबी नू है, आशके रसूल भी है, मुहिब्बे रसूल भी है, सुन्नी भी है, वहाबी भी है, देवबंदी भी है, बरेलवी भी है, बड़े दावे करदा फिरदा है। औरतां ने गिट्टे नंगे कर ले ते बंदियां ने गिट्टे काज ले। मालूम होंदा है कि जिवें ना अरादे दे नाल नबी दी मुखालफत तुल्ले खड़े है। ओए औरतां दे बारे च हदीस हुंदी है, फरमाया जो परदे दे आडर आ गए, फरमाया तुहाडा कपड़ा जमीन ते डिगना चाहीदा है। औरतां दे सोहणे नबी जी गंदी जिथों जमीन आ जाए उथों 2 मिंट वास्ते चुक लवीए, फरमाया नहीं चुकना नहीं, तुहाडा गिट्टा नजर ना आए, तुहाडी चीची भी नजर ना आवे पैर दी। इन्हों औरत आंदन जेड़ी जिंदा चेहरा भी नंगा है, जिंदा सिर भी नंगा है, जेड़े स्टेज दी जीना थे उन्हों औरत आंदन। गल्लां बड़ियां बड़ियां है। ओए ऐन वारे ते ए अरबी दा लफ़्ज़ है, एदा माना छुपी हुई चीज जेड़ी औरत छुपगी नहीं, जिन्हों वेखिया गया औरत ही नहीं। इस्लाम दे अंदर औरत दा मकाम है, जड़ी सही औरत बन के रवे दुनिया दुनिया दे अंदर ओनू जन्नत दे 8 दरवाजे चो आवाज आएगी। जड़ी सही औरत, प्यारे नबी ने फरमाया जिथे गंदी जगह है उथे कपड़ा गंदा हो जाएगा, जिथे चंगी जगह आ जाएगी कपड़ा खुद पाक हो जाएगा, क्योंकि मिट्टी पलीत कपड़े नु पाक कर देवेगी। पर कपड़ा गिटिया तू एक मिनट भी चुकना नहीं। आज शलवारा ही इत्थे हन, किन्ना दियां औरत दियां ते बंदियां दियां। इहदा माना है असी सारे ही मुकाबला ला लिया है। ऐ नबी जी मुंह नाल तैनूं मन्नी जावांगे, अमल साडा दिल दा है, अमल साडा जिवें सानूं शैतान कहेगा। शैतान अंदर ऐसी तकरीर कर रहा है कि औरतो तुसीं कपड़े चुक लो, मर्दो थले सुट दो, ताकि बंदे भी जहन्नम में जाए औरतें भी जहन्नम में जाए। अल्लाह टाइम हो गया, तकरीर नहीं मुक्की, टाइम हो गया आखिर।